हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम योर आराध्या। वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। तो फ्रेंड्स, यहाँ बहुत बारिश चालू थी। ये देखो, इतनी बारिश, शायद से मुझे क्लास को छुट्टी मिलेगी। ढंगी डिंग डिंग डिंग। अरे यार, मेरा क्लास तो नीचे है, मैं तो छाता लेकर भी जा सकती हूँ यार। क्या तो तभी मैंने सोचा कि बारिश का आनंद लिया जाए, और मैंने थोड़ी मेरी चप्पल की शाइनिंग खाई, जो कि बिल्कुल बकवास थी और ये क्यूट चप्पल थी ही नहीं। तो मैंने ट्राई किया कि मेरी बॉटल सीधी खड़ी रह सकती है, बट मैंने सोचा कि कुछ नहीं, छोड़ो, तुम्हें मिलेगी।